तेबे 30 जुलाई मंगलवार अर्थात आज 11 जिले में प्रबल वर्षा सह 31 एक घूर्णिबल सृष्टि होगाकू ओडिशा उपरे कौन प्रभाव पड़ो यार प्रभाव में क्यों जिला को प्रबल वर्षा होबार संभावना रही पाणीपागर कौन ताजा अपडेट जानापी भिडियोटी को शेष पर्यंत निश्चित भाव देखूँ आम चैनल टी एपर्यंत सब्सक्राइब करनथिले सब्सक्राइब कर दिंतु पाखर बेल आइकन टी दबाई दिंतु आगकू पाणीपागर समस्त प्रकार अपडेट खबर गुड़िक सर्वप्रथम जानापी तेबे राज्य में सक्रिय रही मौसुमी यह छत्तीसगढ़ उपर रही एक घूर्णिबलय यार प्रभाव में राज्य में वर्षा जारी रही तेबे आसंता 5 दिन जाए वर्षार पूर्वानुमान कर भुवनेश्वर पाणीपाग केन्द्र तेबे आसंता काली 5 जिले में अति प्रबल वर्षा पूर्वानुमान कर पाणीपाग केन्द्र से जिलागुड़िक कटक ढेंकानाल नयागढ़ अनुगुल और जाजपुर को येलो वार्निंग जारी हुई जुलाई 31 रु बढ़ वर्षार परिमाण अगस्ट 1 रे प्रबल रु अति प्रबल वर्षा 5 जिला और प्रबल वर्षा 12 जिला को येलो वार्निंग जारी हुई ढेंकानाल जाजपुर कटक अनुगुल नयागढ़ यह जिले में अति प्रबल बर्षिब सेहीपरि केन्दुझर मयूरभंज बालेश्वर भद्रक केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर खोर्धा बौद्ध देवगढ़ सुंदरगढ़ कोरापुट मालकानगिरी यह जिले में प्रबल बर्षिब तेबे जुलाई 30 मंगलवार आज आगामी 24 घंटा मध्य प्रबल वर्षा नहीं 11 जिला को येलो वार्निंग जारी हुई से जिलागुड़िक केन्दुझर मयूरभंज बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा ढेंकानाल कटक मालकानगिरी कोरापुट और नवरंगपुर गोटे 2टी स्थान में 7 रु 11 सेंटीमीटर वर्षा नहीं पूर्वानुमान कर पाणीपाग केन्द्र आगकू पाणीपागर अपडेट खबर सर्वप्रथम जानापी आम चैनल को एपर्यंत सब्सक्राइब करनथिले सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन टी दबाई दियंतु।